हेलो फ्रेंड्स, क्या हाल चाल है। सब ठीक है। हमको उम्मीद है आपको सब कुछ ठीक है। हम कैसे कोई फ़ोन करे तो हम कैसे उसमें रिंगटोन लगा सकते हैं, आइए हम बताते हैं। सबसे पहले अपने फ़ोन के सेटिंग ओपन करना है। उसके बाद साउंड एंड वाइब्रेशन में खोलना है साउंड। उसके बाद यहाँ रिंगटोन का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद रिंगटोन पे क्लिक करना है। वहाँ से अपना गाना से हट जाना है। ये रिंगटोन आपके मोबाइल में सेट हो चुका है। थैंक यू।